मेरे मेरे पास देखो, इधर देखो। आप सभी को यातायात के साधनों के नाम पता चले? हाँ जी मैम। ये भी पता चल गया कौन सा हवा में उड़ता है, कौन सा सड़क पे चलता है, कौन सा पानी में चलता है। हाँ जी मैम। अब हम क्रिया करेंगे। क्रिया में हम आप सभी बच्चे क्या बनोगे? रेलगाड़ी। रेलगाड़ी हमारी क्या बन जाएगी? रेलगाड़ी। तो ओके, पहले तो आप सभी ना ऐसे खड़ जाओ। ऐसे करके अपने ना जो बाएं हैं बाजू इसके यहाँ पे रखो, दोनों रखने हैं। ऐसे करके दोनों रखो, हो जाओ आगे आगे हो, ऐसे करके चलो। रेलगाड़ी रेलगाड़ी, पीछे चलो, आप भी इसके पीछे चलो। आपकी क्या बना दी हमने? रेलगाड़ी। ऐसे करके चलो चलो चलो, आगे आगे चलो चलो चलो। ये बताओ बच्चे, हमने क्या बनाई? रेलगाड़ी। क्या बनाई? रेलगाड़ी में क्या लगे होते हैं? डिब्बे। क्या लगे होते हैं? क्या लगे होते हैं? और एक क्या होता है? इंजन। इंजन कौन सा बना है? प्रिया को हमने इंजन बना दिया। प्रिया को क्या बनाया? हंसना नहीं है। प्रिया को क्या बनाया? इंजन। क्या बनाया? आप सभी बच्चे क्या बने हो? डिब्बे। आप सभी बच्चे क्या बने हो? बोलो डिब्बे। ओके, रुको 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 रुको, ध्यान से रुक जाओ। अब हम करेंगे बस क्या करती है। चलो, आपने सभी ने मेरे साथ बोलना है, इसके पास ही लग जाओ, इसके साथ ही सभी बोलो। बोलो पापा पापा बोले बस।